उठते बैठते कुछ भी काम करते हुए नी पेन होना, जॉइंट्स में से आवाज़ आना, कट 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 के आवाज़ आना। पता है ये क्यों होता है? हमारी बॉडी में प्यूरिन नाम का एक प्रोटीन होता है जो टूट करके यूरिक एसिड बनाता है। और जब ये यूरिक एसिड हमारी बॉडी में ज़रूरत से ज़्यादा बनता है तो इसे हाइपर यूरिसेबिया बोलते हैं। हाइपर यूरिसेबिया में या तो यूरिक एसिड हमारी बॉडी में ज़रूरत से ज़्यादा बनता है या फिर जितना यूरिक एसिड बन रहा होता है उसे हमारी किडनी बाहर नहीं निकाल पाती। और इसी यूरिक एसिड के बॉडी में ज़्यादा बनने की वजह से जॉइंट्स पेन, जॉइंट्स में से कट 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 की आवाज़ आना, किडनी स्टोन, गाउट जैसी प्रॉब्लम्स सभी को फेस करनी पड़ती है। तो अभी यूरिक एसिड बॉडी में किन फूड्स को ज़्यादा खाने की वजह से बढ़ता है? हाई प्यूरिन फूड्स जैसे रेड मीट, ऑर्गन मीट, सी फूड, शुगर, कोल्ड ड्रिंक्स, अल्कोहल, बियर और कम पानी पीने की वजह से भी बॉडी में यूरिक एसिड ज़्यादा बढ़ जाता है। इसके अलावा भी मोटापा एक बहुत ज़्यादा बड़ी वजह है यूरिक एसिड बढ़ने की। पैकेट फ्रूट जूस जिन्हें आप हेल्दी समझ करके पीते हो और सुबह सुबह चाय या कॉफ़ी जिसमें बहुत सारी शुगर होती है, ये भी बॉडी में यूरिक एसिड को बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है और हमारी किडनी इस यूरिक एसिड को बॉडी से बाहर नहीं निकाल पाती, जिससे तुम्हें जॉइंट पेन वाली प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। बॉडी में यूरिक एसिड बढ़ने का एक बहुत बड़ा नुकसान है तुम्हारी गट हेल्थ। तुम्हारी गट हेल्थ पूरी तरह से वीक हो जाती है। तुम जो भी खाते हो ठीक से डाइजेस्ट होता ही नहीं। अब ऐसा क्या करें कि हमारी बॉडी में यूरिक एसिड कम बने और हमें इन सब प्रॉब्लम्स को फेस ना करना पड़े? तो पैकेट फूड्स, कोल्ड ड्रिंक्स, बाहर जितना भी आपको फ्राई फूड्स मिलते हैं उन्हें कम से कम खाओ। जो लोग नॉनवेज खाते हैं वो रेड मीट, सी फूड को कम से कम कंज्यूम करो और अपनी डेली लाइफस्टाइल में हेल्दी एक्टिविटीज़ जैसे एक्सरसाइज करना, रनिंग करना, ज़्यादा पानी पीना, ये सब रेगुलर कर दो। सिर्फ इसी से तुम्हारी बॉडी की 50 से 60% छोटी छोटी दिक्कतें अपने आप सॉल्व हो जाएगी।